जिस एसी को अपनी को सर्विस मारने का। तो कस्टमर का था कह रहा कि कूलिंग नहीं होता है और इसमें आवाज़ आता है आधा घंटा में टक टक कर का। मतलब ठीक है सर, सर्विस करके देखते हैं, आवाज़ आएगा तो फिर इसके दोबारा से देखते हैं। तो अभी का कैश हम लोग चालू कर दिया सर्विस करना, देख सकते हैं आप लोग। प्रेशर से जड़वास से हम लोग सर्विस कर रहा है। तो अच्छी तरीके से धुलेगा, धुलने के बाद ये देखो अपना रेडी हो गया धुल के। ये बस फर्स्ट क्लास एकदम देखते हैं, कस्टमर भी खुश हो गया है। तो आप लोग बता सकते हैं कमेंट करके इसका सर्विस चार्ज कितना लेना चाहिए। तब तक के लिए